बाढ़ आने के दो मुख्य कारण हैं, बहुत ज्यादा बारिश और इंसान की हरकतें। सबसे बड़ा वैज्ञानिक कारण है बहुत ज्यादा बारिश होना। जब जमीन और नदियां बारिश के पानी को सोख नहीं पाती तो पानी ऊपर से बहने लगता है। ऐसा ज्यादातर बड़े मौसम बदलावों जैसे तूफान या मानसून की वजह से होता है। इंसानों की वजह से भी बाढ़ का खतरा बढ़ जाता है। पेड़ पौधे काटने, डिफॉरेस्टेशन से जमीन में पानी सोखने की क्षमता कम हो जाती है। शहरों में शहरीकरण, अर्बनाइजेशन के कारण ज्यादातर जमीन पक्की हो जाती है, जिससे पानी जमीन में नहीं जा पाता। पानी सीधा नालों में चला जाता है जो भर जाते हैं। बाढ़ के मैदानों, फ्लड प्लेन्स को खत्म करने से भी पानी शहरों में घुस जाता है, क्योंकि ये मैदान कुदरती तौर पर पानी को रोकते हैं। ये सारी इंसान की हरकतें पानी के कुदरती बहाव को बिगाड़ देती है, जिससे बाढ़ ज्यादा और तेजी से आती है।